एक तोता और कबूतर बहुत अच्छे दोस्त थे। उनकी दोस्ती बहुत गहरी थी। एक दिन उन्हें कहीं खाना नहीं मिला। वे दोनों बहुत परेशान थे। कबूतर को दाना मिला, पर उसने अपने दोस्त तोते को याद किया। वह दाना लेकर तुरंत उसके पास गया। तोता बहुत खुश हुआ। सच्चा दोस्त वही है जो मुश्किल में साथ दे और बांटे। क्या आप भी अपने दोस्तों के साथ खुशियाँ और मुश्किलों में साथ देते हैं? सच्ची दोस्ती निभाएं।